नमस्कार दोस्तों, मैं प्रभात त्रिपाठी आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल दक्ष दृष्टि लाइव में। दोस्तों, नंबर सिस्टम का ये हमारा दूसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर में आपने नंबर सिस्टम किसे कहते हैं, टाइप्स ऑफ नंबर सिस्टम क्या होता है, उसके बारे में जाना था। इसके साथ हमने आपको बाइनरी, ऑक्टल, डेसिमल नंबर सिस्टम और हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम के बारे में बताया था और उसके कुछ कन्वर्जन बताए थे। ठीक है, उसी सीरीज में आज हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज हम जानेंगे डिजिट के बारे में, नंबर के बारे में और इससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चन, है ना। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपने इसके पहले का क्लास नहीं देखा है तो आप जाके पहले देख लें, ठीक है, उसके बाद इसे आप कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो आइए दोस्तों जानते हैं डिजिट, जिसे आप हिंदी में अंक के नाम से जानते हो। ठीक है, क्या होता है डिजिट? तो कहा जाता है इट इज ए सिंगल सिंबल यूज टू मेक ए नंबर। मतलब कि क्या है, ये एक सिंगल अकेला प्रतीक होता है ना, जिसका प्रयोग आप संख्याओं को लिखने के लिए करते हो, है ना, संख्याओं को बनाने के लिए करते हो। ठीक है, आपको मालूम होगा ये डिजिट कौन कौन से हैं, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9, ये आपके टोटल डिजिट है। अगर टोटल डिजिट के बारे में पूछा जाए तो आपको दिख रहा होगा टोटल डिजिट आपके कितने हैं, टोटल 10 है। ठीक है, इन्हीं 10 डिजिट से, इन्हीं 10 अंकों से आपकी सारी संख्याएं बनती हैं। ठीक है, अब इनसे आपकी नंबर बनते हैं, अर्थात जिसे आप संख्या कहते हो। संख्या क्या होता है तो आप इसे भी पढ़ लें, ए नंबर इज अ मैथमेटिकल ऑब्जेक्ट यूज टू काउंट, मेजर एंड लेबल, है ना। यानी कि क्या है, एक ये संख्या जो है एक ऐसा ऑब्जेक्ट कर सकते हैं जिसका प्रयोग आप क्या करते हो, चीजों को काउंट करने में या फिर मापने में करते हो, है ना। आज जो है हमारी स्पेशल चर्चा डिजिट पे बेस्ड है। ठीक है, और लास्ट में आप कुछ संख्या पे हम लोग उस पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ डिजिट से एक क्वेश्चन आता है। जनरली क्वेश्चन ये होता है कि यदि आप 1 से 100 तक गिनती लिखो, है ना, टाइपराइटर के माध्यम से, तो टाइपराइटर के बटन को आपको कितनी बार प्रेस करना होगा, दबाना होगा। तो ऐसे ही कुछ क्वेश्चन है। या फिर कहा जाता है कि अगर आपको किसी किताब के पेज नंबर को लिखना हो, है ना, और वो किताब जो है अगर आपका 400 पेज का हो, तो आपको टाइपराइटर के द्वारा कितनी बार बटन को प्रेस करना होगा उन पेज नंबर को लिखने के लिए। ठीक है, तो आइए इसी पे चर्चा आगे बढ़ाते हैं। आपको मालूम होगा कि यदि आप 1 से 9 तक की संख्याओं को लिखने जाओगे आप जब, तो आपको बटन को कितनी बार दबाना होगा। तो आप कहोगे पहले 1 के लिए दबाओगे, फिर 2 के लिए, फिर 3 के लिए और फाइनली ऐसे करते करते 9 के लिए, यानी टोटल आपको बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा, 9 टाइम। ठीक है, लेकिन दोस्तों जैसे ही आप 10 को प्रेस करोगे तो 10 को लिखने के लिए आपको बटन को कितनी बार दबाना होगा, 2 बार दबाना होगा। किस लिए? एक बार आप 1 लिखोगे और उसके बाद एक 0 लिखोगे। बात समझ में आई? तो यानी जब 2 डिजिट की संख्याएं आएंगी तो उन एक संख्या को लिखने के लिए बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा, 2 बार प्रेस करना होगा, 2 बार दबाना होगा। बात समझ में आ रही है? ऐसे ही आप 11 को फिर आप अगेन कहोगे 2, ऐसे 12 को फिर 2 बार, है ना। और ऐसे फाइनली ये प्रोसेस कहां तक चलेगा, 99 तक चलेगा। और 99 को भी राइट करने के लिए आपको बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा, 2 बार प्रेस करना होगा। बात क्लियर है? तो अगर आपसे मैं पूछूं कि 1 से 99 तक लिखने के लिए आपको बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा, तो आप क्या कहोगे? आप कहोगे कि पहले आप 1 से 9 तक लिखो, तो भाई एक बार दबाना होगा, यानी टोटल कितना बार दबाना होगा, 9। उसके बाद 10 से लेके 99 तक संख्याएं कितनी हैं, 2 अंक की हैं, यानी कि हर बार बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा, 2 बार करना होगा। तो देखो बालक,
1 से 9 तक तो आपने लिख लिया 9 टाइम। अब जैसे 10 से 99 तक आप लिखोगे तो आप कहोगे टोटल संख्या कितनी बची? भाई 9 संख्या आपने टाइप कर लिया है, तो अब कितना बचा 99 में से? 90 बचा, यानी टोटल 90 संख्या बची। और हर संख्या को लिखने के लिए कितनी बार बटन को दबाना पड़ रहा है? 2 बार दबाना पड़ रहा है। अर्थात 90 संख्याओं को लिखने के लिए आपको बटन को कितनी बार दबाना होगा? 2 बार, यानी 90 दूना कितना? 180। या फाइनली आप कहो कि 1 से 99 तक की संख्याएं लिखने के लिए कितनी बार बटन को प्रेस करना होगा? 9 टाइम प्लस 180। फाइनली आप कहोगे कितना? 189। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो सिंपल सी चीज इसे आप याद रखोगे क्या? मैं साइड में लिख देता हूं। 1 से लेके 9 तक की संख्याओं के लिए आपको बटन कितनी बार प्रेस करना होगा? 9 टाइम। 1 से लेके 99 तक की संख्याओं को टाइप करने के लिए कितनी बार लिखना होगा? 189 टाइम। बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं। मैं अगेन आपसे कहूं कि आपको टाइप करना है 1 से लेके 150 तक की संख्या है, ठीक है? तो टाइपराइटर के द्वारा यदि आप टाइप कर रहे हो तो आपको बटन को कितनी बार प्रेस करना पड़ेगा? एक सिंपल सा क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो आप कहोगे बालक कि 1 से 99 तक हमें बटन को प्रेस करना होगा कितना? 189। अब आप 99 से 150, जैसे ही आप 100 लिखोगे तो अब आपको बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा? 3 बार प्रेस करना होगा। और ये प्रोसेस कहां तक चलेगा? 150 तक। टोटल संख्याएं अगर देखें तो 150 था, आपने 99 टाइप कर लियो, तो अब आपके पास कितना बचा? टोटल 51 संख्याएं बची, 51 संख्याएं बची। और हर संख्या को प्रेस करने के लिए अब आपको कितनी बार प्रेस करना होगा? 3 बार। हर संख्या को टाइप करने के लिए आपको बटन को कितनी बार दबाना होगा? 3 बार। तो 51 संख्याओं के लिए 99 से आप कहोगे 150 तक, या फाइनली कहें इसे 100 से लेके 150 तक, टोटल संख्या कितनी होगी? 51। और हर संख्या को टाइप करने के लिए बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा? 3 बार। अर्थात 51 संख्याओं को प्रेस करने के लिए, टाइप करने के लिए कहोगे 3 एकम 3 और 3 पचे 15। फाइनली अगर आपसे कहा जाए कि भाई 1 से 150 तक कितनी हो गए, तो आप कहोगे इन दोनों को जोड़ लें, यानी 189 और 153। फाइनली कहोगे 9 3 12, 8 6 14 हो जाएगा, और 2 और 1 3, 342। बात समझ में आ रही है? अगर समझ में आ रही हो तो आगे देखेंगे। अगेन मैं कहूं यदि 1 से 400 तक की संख्याएं आपको लिखनी हो किसी टाइपराइटर के द्वारा, तो आपको बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा? तो फिर आप कहोगे कैसे कि भाई 1 से 99 तक हमें बटन को प्रेस करना होगा 189। और आप कहोगे कि बाकी 100 से 400 तक कितनी संख्याएं हो जाएंगी? तो आप कहोगे 100 से 400 यानी कि 300, और एक 100 एक्स्ट्रा होगा, यानी 301। 301 संख्याएं हुई, और हर बार एक संख्या को लिखने के लिए 3 बार बटन को प्रेस करना है, तो यानी इतनी संख्याओं को टाइप करने के लिए कितनी बार हो गया? 3 एकम 3, 3 शून्य 0, 3 त्रिके 9। फाइनली अगर आप जोड़ दो तो आपको 9 और 1 1000, और इतना और 3 92, 1092। बात समझ में आ रही है? बोलिए। ऐसे ही अगर मैं आपसे कहूं, भाई लिखते चलेंगे, ठीक है? ऐसे में अगर आपसे कहूं कि आपको 1 से लेके 999 तक की संख्याओं को टाइप करना है, अब आपको बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा? तो बड़ा आसान होगा बालक। आप कहोगे पहले 1 से 99 तक की संख्याओं को टाइप करने के लिए हमें लगा कितना? 189, ठीक। अब 1 से 99 तक की संख्या टाइप हो गई, तो भाई 99 टाइप हो गई, तो अब कितना बचा? आप कहोगे 999 माइनस 99, यानी कि 900 संख्याएं बची।
इन 900 संख्याओं को टाइप करने के लिए आपको कितना करना होगा, गुणे में 3 करना होगा, है ना, यानी कि 9 3 2700। फाइनली आप कहोगे कि भाई टोटल 1 से 99 तक के लिए हमारा कितना आ जाएगा, 2700 ये और 189 ये 2889। बात समझ में आ रही है। तो आप देख रहे हो 1 से 99 तक के लिए भी हमारे पास आ चुका है कितना, 2889। बात समझ में आ रही है, समझ में आनी चाहिए। फिर मैं कहूंगा आपसे एक क्वेश्चन कि 1 से लेके 1500 तक की संख्याओं को राइट करने के लिए, लिखने के लिए किसी भी टाइपराइटर में बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा। तो अगेन आप कहोगे कि भाई 1 से 99 तक, 1 से 999 तक सीधे हम यूज करें अगर, तो आप कहोगे 1 से 999 तक कितना हो जाएगा, 2889। ठीक है। अब 999 से ऊपर अगर जाएंगे तो जैसे ही 1000 आप लिखोगे तो अब बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा, 4 बार प्रेस करना होगा, क्योंकि ये 4 अंकों का हो गया, है ना। अच्छा, 999 से 1500 तक जाने के लिए कितना आपको चलना पड़ा, आप कहोगे 500 इधर का और एक 1000, यानी कि 501, है ना। यानी कि अब संख्याएं कितनी है, टोटल 501 है। और हर संख्या को टाइप करने के लिए आप बटन को कितनी बार दबा रहे हो, 4 बार, यानी इतनी संख्याओं को टाइप करने के लिए कितना करना होगा, मल्टीप्लाई बाई 4 कर दोगे, 4 से गुणा कर दो, 4 एकम 4, 4 शून्य शून्य, 4 5 20। ठीक है। अब टोटल को कर लें तो आप कहोगे 2000 4000 8 और ये 4 जोड़ दें 93। बात समझ में आ रही है, 4893। उम्मीद है ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। ठीक है। तो अगेन आप देख रहे हो इतना आ गया, है ना। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं फाइनली लास्ट में। मैं अगर आपसे पूछूं कि 1 से लेके 9999 तक की संख्याओं को टाइप करने के लिए बटन को कितनी बार प्रेस करना होगा, तो आप अगेन कहोगे कि भैया कहां तक, 1 से लेके 999 तक की संख्याओं को टाइप करना पड़ा हमें कितना, 2889। ठीक है। अब 999 संख्याएं टाइप हो चुकी हैं, तो बची कितनी, तो आप कहोगे भाई 9999 हैं, इनमें से हमने 999 टाइप कर लिया, तो बचा कितना हमारे पास, 9000 अंक बचे। इन 9000 अंक अब ये क्या है, 999 से जैसे ऊपर जाओगे 4 अंक के हो गए, यानी हर संख्या को टाइप करने के लिए अब बटन को कितनी बार दबाना होगा, 4 बार। तो 9000 संख्या को टाइप करने के लिए कितनी बार, आप कहोगे 9 चौक को 36। बात समझ में आ गई। अब आप क्या करो, इसमें और इसको जोड़ लो, तो आप कहोगे कि ये 3600 और 289 कितना हो जाएगा भाई, 38889। ठीक है। बात क्लियर है। तो आपको एक चीज और नजर आ गई कि यहां से 1 से लेके 4 टाइम 9 वैल्यू आ गई 3889। ठीक है। अब ये मैं लिखते क्यों चला हूं, क्योंकि ये आपको चीजें याद रखनी होगी और ये बड़ा आसान भी है बालक। आप देखोगे कि 1 से 99 तक है तो 2 9 है, तो यहाँ 1 आया है, जितनी संख्या है उतने ही 8 है, यानी 1 है तो 1 8, लास्ट में 9। ठीक है। 3 9 है तो आप कहोगे 3 9 है तो 1 कम कर दीजिए 2, और 2 यहाँ लिखा तो 2 8 और 9। ऐसे ही 4 9 है तो आप कहोगे 1 कम कर दें 3 8 लिखिए और उसके बाद 9। ठीक है। ऐसे ही अगर ये आपका रहे, आप कहोगे अगर 5 9 कर दें हम, तो ये संख्या अंदाजे कैसे लिखोगे, 5 9 1 कम कर दें यानी कि 4, जो संख्या है उतने 8, यानी कि 1 2 3 4 और लास्ट में 9। बात समझ में आ गई। ठीक है। तो उम्मीद है ये वाला कंसेप्ट आपका डिजिट से रिलेटेड, ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। ठीक है। अब इसी पे आगे हम लोग बढ़ेंगे। ठीक है। आइए देखते हैं संख्या। ठीक है। संख्या में जनरली कुछ बेसिक चीजें हैं
जैसे आपसे कहा जाए कि दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, तो आप कहते हो क्या होगा, 99। ठीक है, ऐसे 3 अंकों की पूछी जाए तो आप कहते हो कितना होगा, 999। 4 अंकों की पूछी जाए तो आप कहते हो क्या होगा, 9999। यानी जितने अंकों की पूछी जाए उतने आप 9 लगा देते हो। ये बात तो आपको मालूम ही होगी, है ना। ऐसे ही बड़ी से बड़ी ना पूछ के आपसे पूछी जाए छोटी से छोटी संख्या, तो 2 अंकों की छोटी से छोटी संख्या पूछी जाती है तो आप कहते हो कि 1 और 0। ऐसे 3 अंकों की पूछी जाए तो आप कहोगे 1 0 0। 4 अंकों की पूछी जाए तो आप कहोगे 1 0 0 0, है ना। 5 अंकों की पूछी जाए तो आप आगे लिख लोगे 10,000, है ना। ये आपको तो मालूम है, छोटी से छोटी संख्या और बड़ी से बड़ी संख्या। ठीक, इसी पे कुछ अंक दे दिए जाते हैं, कभी कभी कुछ अंक दे दिए जाते हैं और आपसे पूछा जाता है कि उन अंकों से बड़ी संख्या कौन सी बनाई जा सकती है, छोटी से छोटी संख्या कौन सी बनाई जा सकती है। जैसे मैं कहूं अगर आपके सामने कि आपके सामने ये है 4 8 1 3, ये 4 अंक दे दिए गए। इन 4 अंकों से बनने वाली छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, तो आप कहते हो देखो बालक, जब छोटी से छोटी संख्या पूछा जाता है तो आप क्या करते हो, सबसे पहले छोटा अंक लेते हो, है ना। सबसे छोटा अंक कौन सा है, इसमें 1 है। फिर उससे बड़ा तो आप कहोगे 3, फिर उससे बड़ा आप कहोगे 4, फिर उससे बड़ा 8। यानी कि इन 4 अंकों से बनने वाली छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, 1348। बात समझ में आ रही है। ऐसे ही अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई हमने कोई संख्या दे दिया 5346, अब मैं पूछ लूं कि भाई इन 4 अंकों से बनने वाली छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, तो अगेन आप कहोगे क्या करेंगे, सबसे छोटी संख्या पहले 3, फिर उसके बाद उससे बड़ी 4, फिर 5, फिर 6, यानी 3456। बात समझ में आ रही है। तो दिए गए अंकों से अगर आपको छोटी से छोटी संख्या बनानी होगी तो आप क्या करोगे, उन संख्याओं को बढ़ते हुए क्रम में लिख देते हो। यानी सबसे पहले छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और फाइनली सबसे बड़ा। बात क्लियर है। लेकिन अगर इसी में मैं एक संख्या 0 भी इंक्लूड कर दूं, है ना, अब आपसे पूछूं कि इन अंकों से बनने वाली अर्थात 3 2 5 5 अंकों की छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, तो छोटी से छोटी संख्या तब लिखने के लिए आपको क्या करना होता है, भाई 0 से तो शुरू कर नहीं सकते। 0 से शुरू करोगे आप तो आप कहोगे 0 के बाद जितनी संख्याएं होंगी यानी उतने ही अंकों का बनेगा, यानी कि ये 5 अंकों का तो रह नहीं जाएगा। तो पहले 0 लिखने का कोई मतलब नहीं है ना। जब आपको 0 दिखे तब आपको क्या करना होता है कि 0 को छोड़कर इससे जस्ट बड़ी संख्या पहले लिखनी होती है। यानी कि इससे जस्ट बड़ी संख्या क्या है, 3 है। उसके बाद आप 0 लिखो और उसके बाद वही प्रोसेस कि इससे बड़ी संख्या, तो 3 से बड़ी संख्या क्या है, 4, फिर 5 और फिर फाइनली 6। यानी इन 5 अंकों की छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, तो आप कहोगे 30,456 होगी। बात उम्मीद है क्लियर होगी। बस ध्यान देना है कि जब भी आपको 0 दिखेगा तो आपको 0 पहले नहीं लिखना है। अगर आप पहले 0 लिख देते हो, 0 3 4 5 6 लिखोगे तो ये 5 अंकों की संख्या नहीं हो जाएगी, ये छोटी से छोटी, ये 4 अंकों की संख्या हो जाएगी। अगर यहाँ ये कहता है, ये मेंशन नहीं करता कि 5 अंकों का लिखना है, आपको बस कर देता कि इनसे मिलाकर छोटी से छोटी संख्या क्या बनेगी, तब आप इसे लिख सकते हो। लेकिन आप कहोगे कि 5 अंकों की छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, तब आपका आंसर क्या होगा, 30,456 होगा।
बात क्लियर है? इसी के साथ अगर आपसे बड़ी से बड़ी संख्या लिखने के लिए कहे, बड़ी से बड़ी, तो उस केस में आप क्या करते हो, सबसे पहले बड़ी संख्या लिखते हो। सबसे पहले क्या करोगे, बड़ी संख्या। तो सबसे पहले बड़ी संख्या क्या है, 6, फिर 6 के बाद 5, फिर 4, फिर 3, फिर 0। यानी इन 5 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी बनेगी, 65,430। बात क्लियर है? इसमें 0 को फिर कोई दिक्कत नहीं है। अब बड़ी से बड़ी संख्या लिखने के लिए क्या करना होता है कि संख्याओं को घटते हुए क्रम में लिख देना होता है। सबसे पहले बड़ा वाला, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, और फाइनली सबसे छोटा। बात क्लियर है? अब इसी संख्याओं से अगर आपसे कहे कि भाई इन 5 अंकों की बड़ी से बड़ी विषम संख्या क्या होगी, ध्यान दीजिएगा, बड़ी से बड़ी विषम संख्या। तो ये देखिए, तो सम और विषम आपको मालूम होगा, सम संख्या उसे कहते हो जो 2 से विभाजित हो जाती है, और विषम संख्या उसे कहते हो जो 2 से विभाजित नहीं होती है। तो यहाँ कहा है कि इन 5 अंकों से बनने वाली बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी, बड़ी से बड़ी विषम संख्या क्या होगी। तो बेटा ये कंफर्म हो गया कि विषम संख्या है, यानी कि उसके इकाई के स्थान पर क्या होगा, 2 से विभाजित होने वाली संख्या नहीं होगी, यानी कि कोई विषम संख्या होगी। तो यहाँ आपको क्या विषम संख्या दिख रही है, एक 3 दिख रहा है और एक 5 दिख रहा है ना। तो आप एक 3 और एक 5, यही है। कहा है कि 5 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या लिखनी है। तो कंसेप्ट तो वही है, बड़ी संख्या लिखनी है, यानी कि सबसे बड़ा वाला, यानी आप पहले 6 लिखोगे, फिर 5 लिखोगे, फिर 4 लिखोगे, फिर लिखना चाहिए 3 और फिर 0, है ना। लेकिन आपको यहाँ क्या करना है, विषम संख्या लिखनी है। तो जाहिर सी बात है 3 तो आपने कंफर्म कर लिया कि ये पहले स्थान पे ही होगा, यानी बचा क्या, 0। एक पॉसिबिलिटी ये है, और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, 6 बड़ी से बड़ी संख्या, फिर 3 नहीं 5 तो यहाँ लिख लिया, यानी कि 4, फिर 3, फिर 0 और 5, है ना। ये 2 आपके दिमाग में आएंगे, लेकिन आपको लिखना क्या है, बड़ी से बड़ी संख्या लिखनी है। तो बड़ी से बड़ी संख्या क्या है, यही है। उम्मीद है ये चीज भी क्लियर हो रही होगी। तो आज की क्लास में इतना ही दोस्तों। अगली क्लास में हम लोग चर्चा करेंगे संख्या पे, कि संख्या क्या होती है, फिर रियल नंबर, उसके बाद सम विषम, है ना, डेसिमल क्या होता है, इंटीजर क्या होता है, नेचुरल नंबर क्या होता है, होल नंबर क्या होता है। ठीक है, तो अगली क्लास में मिलते हैं। आप अपनी तैयारी अच्छे से करें। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।